हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल स्टाइल टिप्स। सो फर्स्ट प्रोडक्ट जो मैंने परचेज़ किया है वो है ये गुड वाइब्स का विटामिन सी एंड B3 स्किन ग्लो फेस सीरम। द नेक्स्ट वन इज़ ये गुड वाइब्स का लेवेंडर सॉफ्टनिंग बॉडी लोशन। फिर जो मैंने परचेज़ किया है वो है ये वाव का एलोवेरा मल्टीपर्पज़ ब्यूटी जेल फॉर स्किन एंड हेयर। ये जो टाइनी बॉटल है मुझे फ्री मिली है गुड वाइब्स से विटामिन सी फेस क्रीम। फिर जो है ये गुड वाइब्स का रोज़मेरी 100% प्योर एसेंशियल ऑयल एंड द लास्ट प्रोडक्ट इज़ ये कोकोनट ऑयल। सो मोस्टली तो गुड वाइब्स की प्रोडक्ट है और एक वाव की। थैंक यू फॉर वॉचिंग। डू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। बाय।